मेरी एक फ्रेंड है, उसको छींक आती है, वो जोन में ही चली जाती है। 1 सेकेंड। गई। मैं क्या आत्मा बुलाई थी क्या? मैं तेरे सामने बैठा, मेरी फट गई यार, क्या हो गया तुझे? वो बहुत ही कॉन्शियस रहती कि ना पब्लिकली छींक ना निकल जाए मेरी, लेकिन कई बार आप नहीं रोक पाते। तो एक बार हम एक रेस्टोरेंट में बैठे थे, करती मैं क्या हो गया करी, मैं खुल के चीख, फेफड़े फट जाएंगे तेरे। ये आंखों के डेले बाहर आ जाते हैं भाई छींक रोकने से। और वो इसमें भी एम्बैरेस हो गई है। सॉरी, ओह गॉड, ओह फादर, आई हैव सिन्ड। और मैं साइड पे बैठा हूँ, मैंने कहा आई एम लाइक सॉरी क्यों? छींक बाहर